أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. ترجمہ یہ ہے، اور جب طلاق دی تم نے عورتوں کو، پھر پورا کر چکے ہیں اپنی عدت کو، تو اب نہ روکو ان کو اس سے کہ نکاح کر لیں اپنے انہی خاوندوں سے، جبکہ راضی ہو جائیں آپس میں موافق دستور کے. یہ نصیحت اس کو کی جاتی ہے جو کہ تم میں سے ایمان رکھتا ہے اللہ پر اور قیامت کے دن پر. اس میں تمہارے واسطے بڑی ستھرائی ہے اور بہت پاکیزگی، اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ، تو طلاق کے متعلقہ مسائل چلتے ہیں. تو یہاں سے ایک اور جاہلیت کی جو رسم تھی اور آج کل بھی لوگ اپنا رہے ہیں، اس کو ختم کرنا مقصود ہے. کیونکہ وہ رسم ایسی تھی جو عورتوں کے ساتھ ایک ظالمانہ قسم کا سلوک تھا، ناروا سلوک تھا، تو اس کا انسداد ضروری تھا. تو وہ یہ تھا کہ عام طور پر یہ ہے کہ جن عورتوں کو طلاق ہو جاتی تھی اور ان کی عدت بھی گزر جاتی تھی، تو اگر وہ دوسرا نکاح کرنا چاہیں کسی اور سے، تو وہ روکتے تھے. تو روکنے کی صورت ایک تو یہ تھی کہ خود پہلا خاوند جس نے طلاق دے دی ہے وہ سمجھتا تھا کہ یہ اب میری غیرت کے خلاف ہے کہ میرے گھر میں جو رہی ہے، چاہے میں نے اس کو طلاق بھی دے دی ہے، عدت بھی گزر گئی ہے، تو میری غیرت کے خلاف ہے کہ کسی اور کی بیوی بن جائے. تو وہ روکنے کی کوشش کرتا تھا، تو اپنی ذلت سمجھتا تھا اس میں. اسی طرح بعض جو ہے خاندان کے، خود لڑکی کے خاندان کے جو اولیاء ہیں لڑکی کے، وہ اس کو دوسری شادی کرنے سے روکتے تھے. تو اس کی وجہ تو یہ، تو بعض دیکھ یہ تو اس وجہ سے روکتے تھے کہ ان کا مال کا طمع ہوتا تھا کہ ہم کسی جگہ شادی کریں تو ہمارے مال کا ہمیں فائدہ ہو جائے، کوئی چیز مل جائے، اپنی مرضی سے کریں گے. اور بعض دفعہ یہ ہوتا تھا کہ خود عورت جو ہے اور پہلا خاوند جو ہے، دوبارہ ان کا کیا ہے دل کر گیا ہے کہ ہم دونوں پھر کیا ہے اپنی زندگی میں پھر اکٹھے ہو جائیں، دوبارہ نکاح کر لیں، اور کیا ہے اپنی جو ہماری غلطیاں ہو چکی ہیں اور ایک دوسرے سے دوری ہے اس کو ختم کریں. تو عورت بھی چاہتی میں نکاح اسی سے کر لوں، خاوند بھی سابقہ چاہ رہا ہے میں دوبارہ نکاح کر لوں، مگر اولیاء عورت کے جو ہوتے تھے اور رشتہ دار وغیرہ، وہ چونکہ اس پہلے خاوند کے ساتھ طلاق دینے کی وجہ سے کیا ہے غصہ ناک ہوتے، ان کے اندر عداوت ہوتی، اور یہ کہتے کہ کل اس نے ہماری بچی کو یا بہن کو طلاق دے دی تھی، آج پھر آ گیا ہے نکاح کرنے کے لیے، ہم اس جگہ بالکل نکاح نہیں کرتے، تو اس وجہ سے وہ رکاوٹ بن جاتے تھے. اس قسم کے واقعات کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی ہوئے، جو در حقیقت اس آیت کا شان نزول ہے. ان میں ایک واقعہ صحیح بخاری میں حضرت معقل بن یسار نے اپنی بہن کی شادی ایک شخص کے ساتھ کر دی تھی، تو اس نے طلاق دے دی اور عدت بھی گزر گئی. اس کے بعد یہ شخص اپنے فعل پر پریشان ہوا اور چاہا کہ دوبارہ نکاح کر لیں. تو اس کی بیوی یعنی حضرت معقل بن یسار کی بہن بھی اس پر آمادہ ہو گئی، لیکن جب اس شخص نے معقل سے اس کا ذکر کیا، تو چونکہ بھائی تھا وہ اس کی بیوی کا، تو ان کو طلاق دینے پر بڑا غصہ تھا. تو انہوں نے کہا کہ میں نے تمہارے اعزاز کیا تھا، تمہیں عزت دی تھی، اپنی بہن تمہارے نکاح میں دے دی تھی، لیکن تم نے اس کی یہی قدر کی کہ اس کو طلاق دے دی. اب پھر تم میرے پاس آئے ہو کہ میں دوبارہ نکاح کروں، خدا کی قسم اب وہ تمہارے نکاح میں نہ لوٹے گی. یہ حضرت معقل بن یسار نے کہہ دیا. اسی طرح کا ایک واقعہ حضرت جابر بن عبداللہ کے بارے میں بھی آتا ہے جی، کہ ان کی چچا زاد بہن کا یہ واقعہ پیش آیا، تو وہ بھی تیار نہ ہوئے دینے کے لیے. تو
फिर जब ये आयत नाजिल हो गई तो ज़ाहिर बात है फिर हज़रत जाबिर और हज़रत माकिल के ये जो नज़रियात थे इसके ख़िलाफ़ आ गई और इनके इस रवैये को नाजायज़ करार दिया गया कि ये दुरुस्त नहीं है, तुम नहीं रोक सकते ना माकिल अपनी बहन को ना जाबिर अपनी चचाजात बहन को, ये नहीं रोक सकते, जायज़ नहीं है। चूँकि सहाबा किराम तो दीन हक के परवाने थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे आशिक थे, तो जूँ ही आयत नाजिल हुई तो सारा को गुस्सा शुस्सा इनका ठंडा हो गया और हज़रत माकिल ने तो ख़ुद जाकर उस शख्स से बहन का दोबारा निकाह किया। कमाल कर दी कि अल्लाह के हुक्मों की कितनी इत्तिबा करने वाले सहाबा थे, सहाबा की तो शान ही और है। इसी वजह से तो अल्लाह ताला ने सहाबा किराम को अम्बिया के बाद दर्जा सहाबा का है। तो बहरहाल हज़रत माकिल बिन यसार ने फिर जाकर ख़ुद निकाह किया अपनी बहन का उधर उसी पहले खामन से, और कसम चूँकि खाई थी मैं नहीं दूँगा या तुम्हारे निकाह में नहीं लौटेगी, तो कसम का भी कफ़ारा अदा किया और हज़रत जाबिर ने भी फिर तामील फरमाई। तो बहरहाल इस आयत में यही खिताब किया जा रहा है कि जब तुम औरतों को तलाक दे चुके और फबलगना अजलहुन्ना और वो अपनी इद्दत को भी पहुंच गई, यानी इद्दत मुकम्मल हो गई। पहले ये लफ्ज़ आया था फबलगना अजलहुन्ना, उसका माना ये था कि इद्दत गुजरने के करीब है, गुजरी नहीं, लेकिन यहाँ बलगना अजलहुन्ना का माना ये है कि इद्दत पूरी कर चुकी हैं, क्योंकि आगे आ रहा है ना उनको निकाह से न रोको, क्योंकि इद्दत के अंदर तो निकाह कर ही नहीं सकती। तो ज़ाहिर बात है जब फरमाया इद्दत से के उनको आगे निकाह करने से न रोको तो इसका मतलब ये इद्दत गुजर चुकी है। तो इसलिए फरमाया फलाता गलूहुन्ना अय्यन कहना ज़वाजहुन्ना, उनको न रोको कि वो निकाह करें अपने खामदों से। या तो मुराद वही पहले खामद हैं कि जिसने तलाक दे दी और उसकी इद्दत गुजर गई, वही दोबारा जैसे हज़रत माकिल बिन यसार की बहन का किस्सा है, या ये है कि वो नए किसी खामद को लेना चाहती हैं, किसी नए से उसके मतलब ये है कि मुआफ़त हो गई है और वो भी चाहता है ये भी चाहती है, मतलब ये कि निकाह से न रोको। बाज़ इलाकों में ये भी रिवाज है कि इस औरत बेचारी को तलाक मिल जाए या खामद मर जाए तो फिर लोग जो है ना बाज़ इलाकों में दोबारा उसका निकाह करना ऐब समझते हैं और वो बेचारी फिर ऐसी सारी ज़िंदगी गुजार जाती है। ये बहुत से इलाकों में रिवाज अब भी है, ये गलत रिवाज है। जब पहले खामद से नहीं बनी, तलाक हो गई है या इसी तरीके से खामद फौत हो गया है, चाहे उसके एक दो बच्चे भी हैं, तो उसको चाहिए आगे निकाह कर ले, क्योंकि उसकी तो जवानी है, सारी ज़िंदगी इस तरह बैठी रहेगी, इसका कौन क्या है बाद में कफ़ील होगा। इसी तरीके से ज़िंदगी में ख़तरात भी हैं बहुत ज़्यादा, कहीं गुनाह में मुब्तला ना हो जाए, तो इसलिए बेहतर ये औरत मुतलका हो जाए या मुतवफ़ा नाज हो जाए, यानी खावंद फौत हो जाए, तो बाद में इद्दत के बाद उसका निकाह करना चाहिए कोई अच्छी जगह तलाश करके, ताकि वो भी सहारे वाली बन जाए, उसके ऊपर भी साया खावंद का हो जाए। तो ये एक बहुत गलत रिवाज है। तो बहरहाल निकाह करना चाहें तो फरमाया फ़लाता गलूहुन्ना यन कहना ज़वाजहुन्ना इज़ा तराज़ौ बैनहुम बिलमारूफ़, फरमाया जब वो आपस में दस्तूर के मुआफ़िक राज़ी हो जाएं। तो इससे कुछ मसाइल उलमा ने निकाले हैं कि बिलमारूफ़ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं तो इसका मतलब क्या है। तो मुराद मारूफ़ से है शरी क़ैदा, कि यानी शरी क़ैदा के मुताबिक निकाह हो जाएँ तो उनसे निकाह से न रोको। तो इसमें इशारा ये है कि अगर दोनों राज़ी ना हों, मसलन बीवी राज़ी नहीं है या पहला खामद राज़ी नहीं है, तो रिश्तेदार या इधर उधर के लोग या औलिया जो हैं वो ज़ोर ज़बरी जो है उससे निकाह करें, ज़बरदस्ती निकाह करें, ये दुरुस्त नहीं है, ये उनको हक नहीं है। ठीक है, तो इस सूरत में अगर ज़बरदस्ती करें तो फिर रोकने का हक मौजूद है दूसरों को कि नहीं ज़बरदस्ती नहीं करनी, और यह रजामंदी तो है लेकिन शरी कायदा के मुआफ़िक नहीं है। मसलन वो क्या करते हैं कि तीन तलाक़ों के बाद नजायज़ तौर पर क्या है निकाह करते हैं आपस में, हालांकि तीन तलाक़ों के बाद तो निकाह हो ही नहीं सकता दोबारा इनका जब तक दरमियान में और खामद ना गुजरे, या मसलन बग़ैर निकाह के दोबारा बीवी खामद की तरह रहना शुरू हो जाएं जी, या इसी तरह और बग़ैर यानी और कोई सूरत ऐसी बना लें, मसलन इद्दत अभी अय्याम इद्दत में है तो दूसरे शौहर से निकाह करने का इरादा कर ले, ये भी ठीक नहीं। तो बहरहाल रोकने का हक है, ख़ासकर अगर नाजायज़ तरीके से वो तअल्लुक़ात कम करना चाहती है तो फिर तो ज़रूर क्या है रोकने का हक मौजूद है। ये उस वक़्त है कि दस्तूर के मुताबिक राज़ी हो जाएं, या इसी तरह लड़की ने निकाह तो किया लेकिन अपने औलिया से इजाज़त नहीं ली और गैर कुफ़ में जाकर निकाह कर लिया, तो ज़ाहिर बात है गैर कुफ़ में निकाह करें तो फिर औलिया को एतराज़ का हक होता है। या मसलन उसने मारे मिसल से कम पर निकाह कर दिया, मारे मिसलन 5 लाख था उसने 1 लाख में निकाह कर दिया, फिर भी औलिया को एतराज़ का हक होता है क्योंकि ख़ानदान के इज़्ज़त का मसला बन जाता है, लिहाजा उनको उस वक्त रोकने का हक है गैर कुफ़ में या महर मिसल से कम पर निकाह करना चाह रही है तो।
और दूसरा ये भी है कि तराज़ाओं के लफ्ज़ से ये इशारा है कि जो लड़की आकिला बालिगा है उसकी इबारत से निकाह भी हो सकता है, यानि किहना कर नस्बत हो रही है। दूसरा ये है कि लड़की की रज़ा भी ज़रूरी है, कि लड़की की रज़ा के बग़ैर जबरी उसका निकाह नहीं किया जा सकता। हाँ, वो इजाज़त दे तब उसका निकाह हो सकता है। तो बहरहाल ये रस्म बद थी जो मुतलका औरतों को रोका जाता था, उससे क्या है रोका जा रहा है। आगे फरमाया ज़ालिक युआज़ु बिही मन काना मिनकुम युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। तो इसकी नसीहत उन लोगों को की जाती है जो अल्लाह और आखरत पर ईमान रखता है। तो मकसद ये कि जो कामिलुल ईमान हैं वो तो ज़रूर इस नसीहत को कबूल करेंगे। हाँ, जिनका ईमान ही कमज़ोर है तो वो हो सकता है इन अहकाम में गड़बड़ करें। तो इशारा इस तरफ हो गया कि अल्लाह के अहकाम की इत्तबा लाजिम है, ज़रूर करनी चाहिए और पूरा पाबंद होना चाहिए। और जो अल्लाह के इन अहकाम की इत्तबा नहीं करते तो वो समझ लें उनका ईमान पूरा नहीं है, उसमें खलल है, उसमें ख़राबी है। आगे दूसरा जुमला इरशाद फरमाया ज़ालिकुम अज़का लकुम व अतहर, कि ये अहकाम जो दिए गए हैं इनकी पाबंदी तुम्हारे लिए पाकी सफाई का ज़रिया है। तो इशारा ये है कि अगर इसके ख़िलाफ़ करोगे तो लाजमी तौर पर गुनाहों की गंदगी और उसकी गिलाजत और फितना फसाद है। क्योंकि अक़ल बाग़ जवान लड़कियों को अगर मुतलकन रुका निकाह से रोका गया तो एक तरफ तो ये है कि उन पर जुल्म हो रहा है, ज़्यादती हो रही है, उनकी हक तलफी हो रही है, और दूसरी तरफ ये है कि उनकी इज्जत और इफ़त को भी ख़तरा है, और तीसरा ये खुदा न खास्ता कि किसी गुनाह में मुबतला हो गए तो उसका वबाल उन्हीं लोगों पर आयद होगा जिन्होंने उनको निकाह से रोका। ये तो दुनिया में और आखरत का वबाल भी मुमकिन है। इन मजबूर औरतों का ये इब्तला खुद मर्दों में जंगो जिदाल और कत्लो कताल तक नौबत पहुँचा दे, जैसे आजकल देखने में आता है तो ऐसा हो जाता है। तो इस वजह से निकाह से हरगिज़ रोकना नहीं चाहिए। पाकीज़गी की सूरत यही है कि निकाह के जब मौका मिल रहा है तो उनका निकाह उनको करने देना चाहिए। आगे फरमाया वल्लाहु यालमु व अंतुम ला तालमून, कि ये जो अहकाम अल्लाह ताला ने नाजिल किए हैं इनकी मसलतों को अल्लाह ताला जानते हैं और तुम नहीं जानते जी। इस वजह से मुतलका औरतों को निकाह से रोकने में जो तुमने कुछ मसाले अपने जहन में रखी हुई हैं या फवायद जहन में रखे हुए हैं वो कुछ नहीं है। या मसलन वो कहते हैं हमारी इज्जत का मसला आ गया, तो हमारी गैरत का मसला आ गया जी, या मसलन माली मनफियात का मसला आ गया, तो फरमाया इनको छोड़ो जी। अल्लाह ताला जब हुक्म दे रहे हैं कि उनको न रोको जी, तो तुम मसाले को नहीं जानते, तुम अर्जी मसाले समझते हो जो हकीकतन मसलतें ही नहीं हैं। असल मसलतें खालिक के कायनात ही खूब जानते हैं, इसलिए आखिर में ये खबरदार किया वल्लाहु यालमु व अंतुम ला तालमून। तो बहरहाल ये एक ख़ास रस्म थी जिसके इजाला के लिए इस आयत को नाजिल किया गया। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुसलमानों को इन अहकाम पर चलने की सही सही तौफीक नसीब फरमाए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।